तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग खेलने के वापस से हम लोग ट्राई करेंगे माइनक्राफ्ट की ऑल एमएलजी। और आप जो ये सब दोस्त और ये जो है दिख रहे होंगे, ये मैंने थोड़ा एएफसी में ये किया था प्रैक्टिस। इसका ये कुछ माल है और आप देख सकते हैं हमारे नीचे का सामान भी सब कुछ ठीक हो चुका है। तो सबसे पहले हमें जल्दी से ओके, आपको ये दो चीज़ दिख रही हो। सबसे पहले मैं आपको सब बता देती हूँ। मैंने एक भाई के साथ किया था अपने, वो था उसका चेस्ट और ये था मेरा चेस्ट। इसका ही है ये। तो हम लोग आज का हमारा पहला क्लच जो करने वाले हैं, उस क्लच का नाम है वाटर बकेट क्लच। क्लच अगर हमें थोड़ा सा स्पेस बना के, कोई नहीं होता है गाइस। और आप उस बिल्ली को इग्नोर कीजिएगा, वो बेचारी अनाथ है। वापस से इस बिल्ली को इग्नोर कीजिएगा, वैशाली चली जाना। हमारा क्लच हो चुका है कंप्लीट। चलो, और सबसे पहले बेल और ये अपनी खुफिया जगह। और चलो, हमें सबसे पहले जाना है। अबे भाई, मैं गिरा क्यों पर? ओ भाई, हेलो हेलो। ओके, अगला क्लच जो कि हम पिछली बार फेल हो चुके थे, विंड चार्ज वाला क्लच। विंड चार्ज इज द मोस्ट क्लच। यार ये क्या हुआ? ओके, कोई नहीं, करेंगे ये वाइन वाला क्लच। ये क्या हुआ? क्यों हुआ? अरे यार गाइस, ये बैकग्राउंड म्यूजिक को इग्नोर कीजिएगा। ये एक हरामखोर, नाफुल, गरीब, अनाथ बच्चा है। और इस बिल्ली को भी इग्नोर कीजिएगा। चली जाना साले। ओके, कंप्लीट। चलो, अरे गाइस, ये को ये करना था। मैं फटाफट से आपको मिलता हूँ ऊपर जाने के बाद। तो गाइस, हम लोग पहुँच चुके हैं ऊपर और हम लोग वापस से करेंगे विंड चार्ज वाला क्लच, क्योंकि इसने हमें बहुत रुलाया, खाया, बताया, रुलाया। और बाकी ओ ओ ओ चलो, हो गया। चलो, डोरी तो खाओ। चलो, हमारी हो चुकी है मौत। अगला क्लच जो हम करने वाले हैं, उस क्लच का नाम है स्लाइम क्लच। ओके, क्लच इज कंप्लीट। चित का दोस्त, अरे टूट जा। ओके, अभी हम लोग करेंगे बोट क्लच, नेक्स्ट इम्पॉसिबल क्लच। यार ये, अरे वापस चलो। अरे यार, वापस वापस चले, चलो चलो चलो। ओ ओके, ये तो मैं करके ही रहूंगा। वापस मरा। Oh, oh guys, oh guys, oh guys, oh guys. God, oh my God, oh shit. मैंने कर लिया। तुक्का बिल्कुल नहीं लगा। इस इंसान को भूल जाओ। सबसे चलो, टूट जाना भाई। ओ भाई, क्लच इज कंप्लीट। चलो, उसी खुशी में मार खा, साल को मार खा। तो गाइस, हम लोग पहुंच चुके हैं ऊपर। एक दिन बोलेंगे तुक्का लगा है, तो मैं आपको दिखाता हूँ तुक्का नहीं लगा। अब इसको वापस करता हूँ प्लेट। यस गाइस, तुक्का ही लगा है। ऐसा कौन बोल रहा है? नाम बताओ साले का। गाइस, और ये बैकग्राउंड म्यूजिक को इग्नोर कीजिएगा। मेरे पास पैसे नहीं है कुछ सस्ते वाले फन इफेक्ट्स लगाने के लिए, इसलिए इस भैया को लाया है 10 रुपए लेके।
ये बहुत हंसता है साला भिखमंगा। थैंक यू। ओके हो जा, वापस अब सुनो वो मरने वाली टून। 3 2 1। अरे यार गाइस नहीं हो रहा, हो जा हो जा। अरे यार रहने दो, स्किप क्लच। एक बार हो चुका है और तुक्का बिल्कुल नहीं लगा। चलो ये बीच में आई थी बोट। आए आए क्लच इज कंप्लीट। ओ गाइस आपको मैं क्लच बताता हूँ, वो हम कर सकते हैं क्या देखता हूँ। चलो जल्दी से मरो। ओके तो फटाफट से, अरे यार ये दिन करो जल्दी। तो फटाफट से मैं आपको मिलता हूँ दिन करने की बाद। तो गाइस हमारा दिन जो है हो चुका है। तो दिन के नए शुरुआत में हम लोग मरते नहीं। अब कौन सा क्लच होगा? बोट क्लच, बोट क्लच, बोट क्लच एंड बोट क्लच एंड बोट क्लच एंड ओनली बोट क्लच। ओके चलो, नहीं हुआ, चलो नहीं हुआ, चलो नहीं हुआ, चलो नहीं हुआ, नहीं हुआ, नहीं हुआ, तो वापस पूछते हैं, ये भी नहीं हुआ। ये वाला क्लच ट्राई करते हैं। ओ ओ माय गॉड। ओ भाई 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 भाई, ये क्लच हो सकता है। देखो अगर मैं इसके ऊपर, ओ यार ये ब्लॉक ब्लॉक का क्या मैटर है भाई। सबसे पहले मुझे सारे बोट्स तोड़ने पड़ेंगे, इसलिए हम लोग और बोट्स लगाएंगे। चलो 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 चले चलो चलो चलो, हो चुका है। अब फटाफट से ऊपर मेयोनीज लेते हैं। ओके हम लोग ऊपर आ चुके हैं। फटाफट से हमें लेना पड़ेगा मेयोनीज मतलब मेस, और ऊपर से पहले इसको पहनते हैं। अबे ओ शिट, अब इसके साथ चलते हैं, क्योंकि इसको भी तोड़ते हैं। चलो स्पैम करते हैं पूरा स्लो। ओके इधर एक रख के, अरे अरे यार मैं ऐसे में खेल रहा हूँ तो क्रिएटिव मोड है ना। फटाफट से मैं आपको मिलता हूँ ये सब कुछ साफ करने के लिए। तो गाइज हमारा ये सब कुछ हो चुका है, और हमारे पास इतने सारे बोर्ड क्यों है आपको पता चल गया होगा। हम लोग करने वाले हैं ये सबसे पहले हमारे जो क्लच बचे हैं वो करेंगे, और बाद में हम लोग करेंगे ये वाले क्लच। सबसे पहले हम करेंगे ईबेल वाला क्लच, ईबेल वाला क्लच डन। अभी जाना कर, अभी हम लोग करेंगे कौन सा बच्चा एंडर पर्ल वाला क्लच। एकदम इजी क्लच है, फिर करेंगे। ओके कंप्लीट, और इस छोड़ू को मारना पड़ेगा। ये बिल्ली को इग्नोर करो और चलते हैं। अगला क्लच कौन सा होगा?
फ्रूट वाला शायद होता है। ओके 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 अन्याय ये कंप्लीट। अभी कौन सा क्लच बचा है? ओके आप ओके अगला कौन सा क्लच बचा है हमारा? हाँ ये वाला क्लच। उससे पहले हम लोग इधर एक प्लेटफॉर्म बनाते हैं बिल से, तो फटाफट अबे चलो फटाफट हमें इधर सबसे पहले को तोड़ना पड़ेगा। ओके इधर सबसे पहले हो चुका है काम हमारा। जो हम लोगों को करना है तो तो ये वाला क्लास गाइस आप हम लोग अगली वीडियो में करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।